हेलो दगड़ियों, ये है मेरा मिनी व्लॉग डे 3। तो दोस्तों, सुबह की शुरुआत होती है मेरे चाय बनाने से। चाय के साथ साथ और भी काम हो जाते हैं किचन के, जैसे पानी भरना, किचन साफ करना, झाड़ू लगाना, ये सब। तो आज चाय के साथ साथ खजूर और बिस्किट भी थे। तो दोस्तों, आज हमने रेस्क्यू किया है एक बिल्ली की बच्ची को, जो अभी बहुत छोटी सी है और उसकी आंखें भी नहीं खुली है। मैं मार्केट से उसके लिए लेके आई हूँ किटन मिल्क बॉटल, जिससे हम बिल्ली की बच्ची को दूध पिलाएंगे। वैसे उसको आदत तो नहीं है, पर हो जाएगी। हम पूरी कोशिश करें उसे दूध पिलाने की। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर, कमेंट एंड चैनल को सब्सक्राइब करना। तब तक के लिए व्यस्त रहे, मस्त रहे, बाय।